अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैर खैरियत है? ये जी हमने कुछ अपने जो घर में इस्तेमाल हो रहे थे अंडे, उनके एग शेल्स जो हैं वो महफूज किए थे। उसके बाद इनको कुछ अरसे के लिए इनको छत पे रखा धूप में। जब ये धूप में बिल्कुल खुश्क हो गए तो इसकी जो है ना, अब हमने इनको बारीक पीस के, ये बेसिकली हमने इस्तेमाल करना है, ये फीड के साथ देंगे या जो दाल दाना हम दे रहे हैं। ये जो शेल्स होते हैं ये मुकम्मल तौर पे ग़ज़ाई तौर पे मुकम्मल कैल्शियम से भरपूर होते हैं। बेसिकली ये होते ही कैल्शियम है, कैल्शियम से बने हुए शेल्स होते हैं जो कि बर्ड्स के फीड में अगर आप दें तो उनकी प्रोडक्शन जो है ना वो अच्छी हो जाती है। और उनमें कैल्शियम की अगर कहीं डेफिशिएंसी है तो वो डेफिशिएंसी पूरी हो जाती है। वैसे तो आप कैल्शियम पी का भी सिरप इस्तेमाल करवा सकते हैं साथ, लेकिन अगर आप इसको साथ ऐड कर दें तो ये और जो है ना उनके लिए बेहतर है, और ये बड़े शौक से खा देते हैं। आप अगर अपने परिंदों के आगे डालें ना, मैंने अपने दाल दाना जो मैंने रखा हुआ है A+ क्वालिटी का, ये देखें, ये सारे वो शेल्स हैं देसी। ये मेरे पास जमा हुए हैं सारे के सारे गोल्डन मिस्री मुर्गियों के जो देसी अंडों के जो शेल्स हैं ना, ये सारे वो हैं। अब ये मैंने सेव करके इनको सुखाया है, सुखा के बड़े अच्छे तरीके से इनको बारीक बारीक, जितना मैक्सिमम बारीक पार्टिकल्स में आप इनको चेंज कर सकते हैं उतना चेंज कर लें। उसके बाद ये आप अपने परिंदों को ऑफ़र करें, इंशाल्लाह ताला बड़े शौक़ से खाएंगे। और उनके जो है ना कैल्शियम की जो डेफिशिएंसी होगी उसको पूरा करने में काफ़ी हद तक जो है ना ये मदद करेंगे, और आपकी फीडिंग कॉस्ट के ऊपर भी जो है ना ये एक अच्छा असर डालेंगे। आपकी फीडिंग कॉस्ट भी जो है ना वो थोड़ी सी बेहतर हो जाएगी। तो ये आप ज़रूर घर में जितने भी आपके पास अंडे होते हैं उनको सेव कर लिया करें, और जब एक मुनासिब मिकदार में सेव हो जाएं तो उसके बाद इनको छत पे रखें धूप में, इनको खुश्क करें। खुश्क करके, खुश्क करने से एक तो ये बड़े अच्छे तरीके से क्रश हो जाते हैं, और दूसरा ये होता है अगर इनमें मतलब कि कोई अंडे ख़राब हों या वो हों तो वो धूप लगने से जो है ना उनके शेल्स के ऊपर जो भी बैक्टीरिया होता है या वो जो भी जरासीम होते हैं वो डेड हो जाते हैं। और फिर 5-6 दिन के बाद, 4-5 दिन के बाद आप इनको अच्छे तरीके से क्रश करें, क्रश करके अपने परिंदों को ऑफ़र करें। और ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट करके। जज़ाकल्लाह। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। फ़ी अमानिल्लाह।